हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम शुरू करने वाले हैं बिजनेस स्टडीज़ क्लास 12 का चैप्टर 1, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो इसमें आपको ये पता चलेगा कि आप मैनेजमेंट के बारे में पता चलेगा कि मैनेजमेंट होती क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैनेजमेंट क्या होती है? मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस of getting things done with the aim of achieving goals effectively and efficiently। मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, ठीक है, क्या करने, काम पूरे करने का, विद एम ऑफ अचीविंग गोल्स, हमें ताकि हमारे गोल्स अचीव हो सके इफेक्टिवली और एफिशिएंटली। इन दोनों वर्ड्स का मतलब अभी आप जानोगे अगले उसमें आगे। अभी प्रोसेस क्या होती है? प्रोसेस रेफर्स टू अ सीरीज और सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स। मैनेजमेंट क्या है? एक प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि ये फंक्शंस परफॉर्म करती है, क्या कहते हैं, ताकि काम पूरे हो सके। ये फंक्शंस कौन से होते हैं? प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। ऐसे ही आपके आगे चैप्टर भी हैं इन्हीं नामों से, और ये सीक्वेंस में चलेंगे, जैसे पहले प्लानिंग, फिर ऑर्गेनाइजिंग, फिर स्टाफिंग, फिर डायरेक्टिंग, फिर कंट्रोलिंग। ये दो वर्ड्स, एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस। एफिशिएंसी मतलब सी आई देखना है आपको खाली, मतलब सी से मतलब कॉस्ट। इसका मतलब है कि टास्क पूरा हुए मिनिमम कॉस्ट में, कम से कम खर्चे में, और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, रिसोर्सेज की वेस्टेज बिल्कुल भी ना हो। इफेक्टिवनेस, टीआई देखना है आपको। टीआई का मतलब है काम टाइम पे पूरा होए, नो मैटर वॉट एवर द कॉस्ट इज, कितना भी खर्चा आए काम टाइम पे होना चाहिए। फीचर्स पे आते हैं मैनेजमेंट के। मैनेजमेंट क्या है? एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है। मैनेजमेंट हमेशा एम करती है कि हम ऑर्गेनाइजेशनल के ऑब्जेक्टिव को अचीव करें ऑन टाइम, ठीक है। मैनेजमेंट परवेसिव है। परवेसिव, इस परवेसिव वर्ड का मतलब क्या होता है कि हम मैनेजमेंट की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं तो हर टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म कर सकते हैं, हर तरह के डिपार्टमेंट में परफॉर्म कर सकते हैं, हर तरह के लेवल में परफॉर्म कर सकते हैं। मैनेजमेंट क्या है? कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। मैनेजमेंट एक कॉन्टिन्यूस और नेवर एंडिंग फंक्शन है। सारे फंक्शंस, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ये सब कॉन्टिन्यूसली परफॉर्म करे जाते हैं। मैनेजमेंट क्या है? ग्रुप एक्टिविटी। मैनेजमेंट में जब भी बात होगी तो एक बंदे की बात नहीं होगी, हमेशा ग्रुप ऑफ पीपल की बात होती है। हमेशा एक ग्रुप ऑफ पीपल इन्वॉल्व हो रखा होगा मैनेजेरियल एक्टिविटीज में। मैनेजमेंट क्या है? एक डायनामिक फंक्शन है, मतलब मैनेजमेंट को अपने गोल में चेंजेस करने पड़ते हैं अकॉर्डिंग टू चेंजेस टेक प्लेस इन द एनवायरनमेंट। बिजनेस एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा डायनामिक है, चेंजेस बहुत ज़्यादा फास्ट पेस पे होते हैं। ये आप आगे एक चैप्टर बिजनेस एनवायरनमेंट उसमें पढ़ोगे, तो उस हिसाब से मैनेजमेंट को भी अपने ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेस लाने होते हैं। मैनेजमेंट इज एन इनटेंजिबल फोर्स। मैनेजमेंट एक इनटेंजिबल फोर्स है। मैनेजमेंट को आप किसी भी जगह पे जाते हो, व्हेनेवर यू गो टू अ रेस्टोरेंट और अ होटल, तो आप वहाँ की जो क्या कहते हैं मैनेजमेंट, उसे खाली फील कर पाते हो कि हाँ यहाँ की सर्विस बहुत अच्छी है, यहाँ की रेटिंग बहुत अच्छी। तो आप उसकी प्रेजेंस को खाली फेल्ट कर सकते हो, उसे आप टच नहीं कर सकते, वो इनटेंजिबल है।